हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू रसोई रेसिपी बाय अंजलि। आज मैं लेकर आई हूँ पाव भाजी रेसिपी। तो चलिए देखते हैं मेरे स्टाइल की पाव भाजी बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है और वो कैसे बनेगी। तो ये देखिए मेरे पाव भाजी प्लेट की एक झलक। जी दोस्तों, देखकर आया ना मुंह में पानी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं इसे। सो फ्रेंड्स, पाव भाजी बनाने के लिए हमारा पहला स्टेप है कि हमें सब्जियों को उबाल लेना है। तो मैंने यहाँ पे लिए हैं थोड़े से आलू, थोड़े से हरी बीन्स, हरे मटर, गाजर के लिए मैंने छोटे बेबी गाजर यूज़ किए हैं और उन्हें हाफ हाफ काट लिया है। और मैंने यहाँ पे लिया है थोड़ा सा फूल गोभी। तो फ्रेंड्स, हमने इसे कुकर में डाल दिया है उबलने के लिए। इसमें बहुत ज़्यादा पानी मिक्स ना करें, ज़्यादा पानी मिक्स करने से ये थोड़ा गीला हो जाएगा। और साथ में थोड़ा सा नमक डाल दें। बहुत ज़्यादा नमक मत डालिएगा क्योंकि भाजी में भी जाएगा। तो चलिए, हो गया बॉईल। तो फ्रेंड्स, सब्जियां हो रही हैं बॉईल, उबलने को रखा है। चलिए तब तक आपको दिखाती हूँ सेकंड स्टेप में हमें और क्या क्या ज़रूरत है। तो मैंने यहाँ पे लिए हैं थोड़े से कैप्सिकम। आप कोई भी कैप्सिकम यूज़ कर सकते हैं। मेरे पास रेड वाले और ग्रीन वाले दोनों थे तो मैंने दोनों कट कर लिए हैं। ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो सिर्फ ग्रीन कैप्सिकम भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे थोड़े से रेड कैप्सिकम लिए, थोड़े ग्रीन कैप्सिकम, कुछ लेमन स्लाइस लिया है। इसमें से कुछ मैं प्रेजेंटेशन के लिए यूज़ करूँगी, सर्व के टाइम में यूज़ करूँगी, और कुछ मैं अभी डालूँगी ग्रेवी बनाते वक्त। मैंने यहाँ पे ग्रीन ऑनियन का वाइट पार्ट काटा है, ग्रीन ऑनियन का ग्रीन पार्ट भी काट लिया है। यहाँ पे लिया है थोड़ी सी हरी मिर्च, और ये लिया है थोड़ा सा कोरिएंडर लीव्स चॉप कर लिया है पतला पतला। मैंने यहाँ पे लिए हैं 2 टमाटर, मीडियम साइज़ के टमाटर हैं, और मैंने इनका बना लिया है प्यूरे चॉपर में चॉप करके। और मैंने यहाँ पे लिया है ऑनियन, ये आधा ऑनियन है। मेरे पास बहुत बड़े साइज़ के ऑनियन थे तो मैंने आधी यूज़ करी है। और लिया है यहाँ पे 2 बल्ब ऑफ गार्लिक एंड बहुत थोड़ा सा जिंजर को भी मैंने ग्रेट कर लिया है ताकि माउथ में ना आए। और मैंने यहाँ पे लिया है पाव भाजी मसाला। ये देखिए, ये 1 टेबल स्पून है। सॉल्ट अकॉर्डिंग टू टेस्ट, ऑलरेडी बॉईल करते वक्त भी डाला है तो बहुत थोड़ा सा ही डालें ज़रूरत के अनुसार। और मैंने लिया है थोड़ा सा धनिया का पाउडर, कोरिएंडर पाउडर, वो मैंने आधी चम्मच 1 टेबल स्पून से आधी चम्मच ली है। तो आप इसे 1 छोटा चम्मच, अगर आप छोटा स्पून यूज़ करें तो 1 छोटा चम्मच है। और लिया है थोड़ा सा काली मिर्च और थोड़ी सी हल्दी और रेड चिली पाउडर अकॉर्डिंग टू टेस्ट। आप इसे अवॉइड भी कर सकते हैं अगर आप बहुत तीखा खाना पसंद नहीं करते तो ये था थोड़ा सा सामान जो हमें और सेकंड स्टेप में ज़रूरत आने वाली है। ये देखिए। तो चलिए अब चलते हैं हमें इसे प्रिपेयर करने की तरफ। तो फ्रेंड्स, तेल बिल्कुल गर्म हो चुका है। चलिए अब इसमें ऐड करती हूँ लहसुन जो हमने काट के रखा है और जो आपको दिखाया था। तो इसमें ऐड किया अभी थोड़ा सा हींग। सबसे पहले हींग ऐड करने के बाद इसमें ऐड कर रही हूँ लहसुन को थोड़ा लाल होने दे, हल्का सा लाल हो जाए। फिर उसमें ऐड करेंगे ऑनियन, प्याज कटा हुआ, और उसे भी अच्छे से फ्राई कर लेना है, थोड़ा रेड हो जाए। और साथ में ऐड कर दिया जिंजर भी। अब वेट करते हैं थोड़ा लाल होने का। तो फ्रेंड्स, सब्जी बहुत अच्छे से बॉईल हो गई है और फोक की सहायता से इसे हल्के से मैश कर लीजिए। बहुत ज़्यादा मैश मत करिएगा, बहुत ज़्यादा तोड़िएगा मत। चले। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कलर कितना अच्छे से ऑनियन का चेंज हो गया है, देख सकते हैं। अब इसमें ऐड करने वाली हूँ मैं जो ग्रीन ऑनियन का वाइट पार्ट लिया था वो, और ग्रीन चिली, और इसे एक मिक्स दे दें। एक मिनट तक इसे भी पका लें थोड़ा। अब ऐड करूंगी कैप्सिकम जो हमने काट के रखे थे। इसे हमें थोड़ा सा सॉफ्ट होने तक कुक करना है, जब तक ये थोड़ा सॉफ्ट ना हो जाए। बहुत ज़्यादा नहीं, हल्का सा सॉफ्ट, थोड़ा क्रंची रहे तो अच्छा लगता है। कैप्सिकम में फॉलिक एसिड पाया जाता है जो कि हमारे हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है। आप सैलेड में नॉर्मल भी यूज कर सकते हैं कच्चा। इसे आधे मिनट तक मैं हल्का सा ऐसे ही छोड़ देती हूँ। तो फ्रेंड्स, अब इसमें टाइम है टमाटर ऐड करने का। जो हमने पेस्ट बना के रखा है इसे अच्छे से ऐड कर लीजिए, और इसे हमें तब तक फ्राई करना है जब तक इसका पानी थोड़ा सा सूख ना जाए। और इसे हल्का सा यूं ही मीडियम हीट पे फ्राई करते रहना है।
तो फ्रेंड्स ये देखिए पानी बिल्कुल ड्राई हो चुका है, इसमें कोई वाटर भी नहीं है और कितना अच्छा टेम्पटिंग कलर दिख रहा है। इसमें ऐड कर देते हैं हमारे सारे सूखे मसाले और ये मसाले डाल के भी हमें थोड़ी देर के लिए इसे फ्राई करना है। हल्का सा मसाला भुनना है, मसाला भुनने से और अच्छा टेस्ट आएगा। तो चलिए इसे यूं ही हल्का चला चला के 1 मिनट के लिए इसे अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स 1 मिनट के लिए ये अच्छे से बहुत फ्राई हो गया। इसमें ऐड करती हूँ लेमन जूस। एक छोटा सा टुकड़ा ये मैंने लिया है लेमन जूस के लिए, इसमें डाल के अच्छे से मिक्स कर दें। तो ये भी हो गया है फ्राई। चलिए टाइम टू ऐड हमारा बॉयल सब्जी जो हमने मैश करके रखा था। तो इन सारी सब्जियों को अच्छे से डाल दीजिए और इसे अच्छे से हल्के हाथ से मिलाना है। ज़्यादा मिक्स नहीं करिएगा वरना सारी सब्जियां बिल्कुल टूट जाएंगी, बिल्कुल गल जाएंगी। तो यूं ही थोड़ा हल्के हाथ से मिलाइए। ग्रीन ऑनियन ऐड कर दिया है और थोड़ा सा हमारा धनिया पत्ता। थोड़ा सा धनिया पत्ता और ग्रीन ऑनियन गार्निश के लिए भी बचा के रख लें या थोड़ा और बाद में काट लीजिएगा गार्निश के लिए। तो फ्रेंड्स ये हो गया रेडी। चलिए इसमें ऐड कर रही हूँ पानी। पानी आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, जितनी कंसिस्टेंसी आपको चाहिए, थिकनेस जितनी चाहिए इस ग्रेवी की, उसके हिसाब से आप पानी ऐड करें। तो ये देखिए इसकी थिकनेस अभी इतनी है। अभी ये बॉयल होगा तो इसमें पानी थोड़ा सा और ड्राई होगा। तो हमें इसे करना है कुछ मिनटों तक बॉयल। तो इसके लिए थोड़ा सा और पानी डालें ताकि वो जब ड्राई हो जाए तो आपको जो कंसिस्टेंसी चाहिए उस पे आपको ये परफेक्ट कुक होकर मिले। तो इसके लिए मैंने इतना पानी ऐड किया है, ऑलमोस्ट 1-1.5 ग्लास पानी ऐड किया है। चलिए अब इसे कवर कर देती हूँ और बॉयल होने देती हूँ। तो तवा हो गया है बहुत अच्छे से गर्म। इसमें ऐड किया थोड़ा सा बटर या घी, आप कुछ भी ले सकते हैं। और ये पाव को इस तरीके से बीच से काट के हमें इस तरीके से सेट करना है और इसे दोनों साइड अच्छे से ग्रिल कर लेना है। ये देखिए दूसरी साइड, ये देखिए ये हो गया फटाफट ग्रिल कितने अच्छे से। और मैंने और भी करके रखे हैं। तो इसी तरह से सारे पाव को कर ले ग्रिल। सो फ्रेंड्स ये देखिए मेरी पाव भाजी बनकर तैयार है। मैंने स्टोव ऑफ कर दिया है। चलिए इसे करती हूँ सर्व। और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो हमें लाइक से सब्सक्राइब जरूर करें और हमें कमेंट सेक्शन में बताएं आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो चलिए इसकी प्रेजेंटेशन और सर्विंग आपको दिखाती हूँ। सो ये देखिए फ्रेंड्स मैंने किया है इसे सर्व कुछ अच्छे ग्रिल पाव के साथ, थोड़ा सा ऑनियन, लेमन और इसमें भी डाला है थोड़ा सा लेमन। तो फ्रेंड्स ये रहा पाव भाजी बन के तैयार। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो हमें लाइक शेयर जरूर करें और कमेंट सेक्शन में हमें बताना ना भूलें आपको ये रेसिपी कैसी लगी। थैंक यू, स्टे कनेक्टेड, कीप वॉचिंग।